अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन, क्या हाल है। उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो मैं मोहम्मद असद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बट टैग व्लॉग 723। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये हमारे पास विंडो एसी है। तो आज विंडो एसी की जो मोटर है उसके बारे में बात करेंगे। ये विंडो एसी की मोटर है, ये मोटर है और ये इसके साथ पंखा लगा हुआ है। तो पंखे से अक्सर जो है ना आवाज़ आती है, पंखे की जो ना जो साउंड होता है, तो उसकी क्या वजूहत हो सकती हैं। उसमें अक्सर दो वजूहत आती हैं। जब एयर कंडीशन यानी एसी चलाते हैं, फ़ैन मोटर चलाई जाती है, तो इसके पंखे से मतवातर आवाज़ आती है। इसकी वजह ये होती है कि पंखे के पर यानी ये जो पंखे के ये पर हैं या विंग्स भी कहते हैं, किसी चीज़ से टकराते हैं जिससे आवाज़ आती है। अगर इसके पर किसी चीज़ से टकराते हैं या इसके पर टेढ़े हैं तो सूरत हाल देख कर नुक्स को दूर किया जा सकता है। यानी अगर इसका जो है ना जब चलाने से जो पर किसी चीज़ से टकराएंगे तब भी आवाज़ आएगी, नहीं तो बाज़ औक़ात ये पर टेढ़े होते हैं जिसके अनबैलेंस होने की वजह से प्रॉब्लम आती है। दूसरी वजह भी हो सकती है कि जब पंखे की मोटर को शाफ्ट का लगाया जाता है तो इसको मजबूत करने के लिए शाफ्ट पर लंकड़ी होती है। जब ये पंखा ये मोटर की शाफ्ट है इस पे ऊपर लगाया जाता है, तो इसके ऊपर जो ना उसको टाइट करने के लिए लंकी पेच होता है। तो अक्सर ये स्क्रू ढीला होगा, ये जो है ना पेच वो टाइट करने में ढीला हो जाता है। तो जब ये ढीला होगा तो पंखा अच्छी तरह टाइट नहीं होगा, तब भी जो है ना ये मोटर के फ़ैन जो है ना आवाज़ करता है। तो इसको चेक करके इसकी लंकी टाइट कर दें तो आवाज़ ये दूर हो जाएगी। तो ये दो तीन प्रॉब्लम आती हैं जिस वजह से जो है ना ये मोटर का पंखा जो आवाज़ करता है। तो अगर आपको हमारी ये मालूमात अच्छी लगें तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में बताएं। तो वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।